Good afternoon, students. Good afternoon to all. Now we will start the topic ray diagram. I think ray diagram for concave mirror is going on, and we have completed till ray diagram number 4. And from today, it will be ray diagram number 6. Okay. So now we will start ray diagram for concave mirror. And it is from ray diagram number 5th. क्योंकि 5-4 तक हम लोगों ने कर लिया है, पांचवा से स्टार्ट होगा. क्या नाउ स्टार्ट. ऑल रे डायग्राम ऑफ कॉनकेव मिरर हैव बीन कंप्लीटेड. ओके मानस राज, सो नाउ वी विल स्टार्ट द रे डायग्राम फॉर कॉन्वेक्स मिरर. मैं यही जानना चाह रहा था तुम लोग से, नहीं तो मैं एक दो बिफोर पढ़ाता. So now we will start the ray diagram for convex mirror. ठीक है, from today we will start the ray diagram for convex mirror. Ray diagram for convex mirror. Ray diagram for convex mirror. There are only two ray diagram for convex mirror. Convex mirror में सिर्फ दो ray diagram. जैसे concave में हम लोग 6 ray diagram पढ़े, तो convex में सिर्फ दो ray diagram. पहला, when object is placed at infinity. When object is placed at infinity. Ray taken as parallel to principal axis. First ray taken as parallel to principal axis. After reflection it appear to intersect focus. इस प्रकार से दो ray लेंगे यहाँ पर इसी प्रकार का. After reflection both ray appear to intersect at focus. रिफ्लेक्शन के बाद दोनों फोकस पर कटता हुआ लग रहा है. सो इमेज विल बी फॉर्म एट फोकस. इमेज जो फॉर्म होगा वो फोकस पर होगा. साइज ऑफ इमेज इज पॉइंट साइज. पॉइंट साइज का इमेज बनेगा एंड इट इज वर्चुअल इंटरसेक्शन. सो इमेज फॉर्म नेचर ऑफ इमेज इज वर्चुअल एंड इरेक्ट.
position at focus. Side, quad side. Nature, virtual and direct. First ray diagram का image description. इसको draw करो सब लोग. तुम लोग भी साथ साथ में draw करते चलोगे. और इसके बाद अगला ray diagram हम लोग draw करेंगे. इस बार होगा object placed between pole and infinity. Infinity और pole के बीच में जब object को रखते हैं. ठीक है, यहां पर इसको लिख सकेंगे व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बियॉन्ड पी. दूसरा नंबर यही दो पोजीशन है, पहला इंफिनिटी और दूसरा पोल और इंफिनिटी के बीच में. तीसरा कोई पोजीशन नहीं है. सो ओनली टू रे डायग्राम फॉर कॉन्वेक्स मिरर. अब हम लोग दूसरा रे डायग्राम ड्रॉ करते हैं. तुम लोग भी साथ साथ में ड्रॉ करते चलो. When object is placed beyond pole, when object is placed beyond pole, pole और infinity के बीच का position को beyond P कहते हैं. CFP कॉन्वेक्स मिरर बनाए हैं. बियॉन्ड पी, पी और इंफिनिटी के बीच में ऑब्जेक्ट लो ए बी. ऑब्जेक्ट ए बी फर्स्ट रे विल टेकन एज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. First ray taken as parallel to principal axis, after reflection, it appear to intersect the focus. Reflection के बाद ये focus से जाते हुए लग रहा है. It appear to intersect the focus. ये focus को intersect करता हुआ लग रहा है. ठीक है, और दूसरा ray लेंगे C से होकर के, जो कि C पर ही वापस लौटता है, unchanged रहता है. Now the ray passes through C. C से या B से जो ray आ रहा है, C का रास्ता ये है, और मिरर पर इंसिडेंट होने के बाद वापस उसी पर चला जाता है. लेकिन इसको बैकवर्ड प्रोड्यूस करते हैं तो सी पर मिलता हुआ लगता है. तो यह सी का पोजीशन का रे हो गया जब रे सी से होकर के जाता है. तो रे आएगा यहां से ऑब्जेक्ट से, मिरर पर इंसिडेंट होने के बाद रिफ्लेक्ट हो जाएगा. बैकवर्ड प्रोड्यूस करते हैं तो सी पर जाता हुआ लगता है, और पहला वाला ये एफ पर जाता हुआ लगता है.
और दोनों रे यहाँ पर इंटरसेक्ट करता हुआ लग रहा है. इट अपीयर टू इंटरसेक्ट एट ए पॉइंट. दिस पॉइंट इज द इमेज. A dash B dash image caught between focus and pole. दोनों reflected ray focus और pole के बीच में intersect करता हुआ appear हो रहा है. So image formed between F and P. Size of image is diminished. It means smaller than object. Nature virtual and erect. So now write the image description. Position between F and P, size diminished, nature virtual and erect. ठीक है, तो नेचर इसका हो गया virtual and erect. Only two ray diagram. अब इसके बाद कोई position नहीं है. P और infinity के बीच का ये position है और एक होता है पहला number जो infinity. Only two ray diagram for convex mirror. So we have to study six ray diagram for concave mirror and two ray diagram for convex mirror. It means total eight ray diagram. Total eight ray diagram हम लोग को पढ़ना है convex mirror और concave mirror मिला mirror में eight ray diagram. Clear है? इसका practice करना है सब लोग को और फेयर कॉपी में भी इसको कंप्लीट करना है. नाउ वी विल स्टार्ट द टॉपिक साइन कॉन्वेंशन. बिफोर स्टार्टिंग द साइन कॉन्वेंशन वी हैव टू नो द वेरियस सिंबल्स यूज्ड फॉर वेरियस मिरर टर्म्स. अलग अलग मिरर टर्म्स के लिए किस सिंबल का यूज किया जाता है ये भी साइन कॉन्वेंशन में ही आता है. और किस सिंबल को पॉजिटिवली लेते हैं किसको निगेटिवली लेते हैं. व्हेन इट विल बी पॉजिटिव व्हेन इट विल बी निगेटिव वी विल डिटरमाइन इट बाय यूजिंग साइन कॉन्वेंशन. सो फर्स्ट वी विल नो द सिंबल्स ऑफ मिरर टर्म्स. Before starting sign convention or symbol, just we have completed the ray diagram. So now we discuss about the application of these ray diagrams. It means application of mirror. You have already learned about plane mirror. Plane mirror used by us. इन होम फॉर ड्रेसिंग अप. हम लोग को ड्रेस अप करने के लिए प्लेन मिरर का यूज करते हैं. प्लेन मिरर इज आल्सो यूज्ड फॉर सोलर कुकर. सोलर कुकर में भी प्लेन मिरर का यूज किया जाता है. और प्लेन मिरर का अदर यूज है. नाउ कॉनकेव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर. कॉनकेव मिरर इज वाइडली यूज्ड बाय डेंटिस्ट. कॉनकेव मिरर का यूज डेंटिस्ट के द्वारा किया जाता है.
to locate the cavity in teeth, दांत में जो कैविटी रहता है उसको लोकेट करने के लिए कॉनकेव मिरर का यूज करता है, और कॉनकेव मिरर का वो 6 रे डायग्राम नंबर जो है उस पोजीशन का यूज करता है जिसमें मैग्नीफाइड इमेज बनता है, इरेक्ट बनता है, वर्चुअल बनता है। तो कॉनकेव मिरर डेंटिस्ट यूज करते हैं कैविटी को इनलार्ज करके देखते हैं, दांत में जो छोटा कैविटी होता है उसको इनलार्ज करके देखते हैं, उसके बाद उसका ट्रीटमेंट करते हैं। कॉनकेव मिरर इज यूज्ड बाय आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर, कॉनकेव मिरर का यूज आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी करते हैं। कॉनकेव मिरर का यूज किया जाता है आई बॉल का अलग अलग ऑर्गेन को इनलार्ज करके देखने के लिए, इसमें भी रे डायग्राम नंबर 6 का ही यूज किया जाता है। व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बिटवीन एफ एंड पी, 6 नंबर रे डायग्राम जो है, व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बिटवीन फोकस एंड पोल, जिसमें कि इमेज लार्जर बनता है, वर्चुअल और इरेक्ट बनता है, तो आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी इसका यूज करते हैं, आई के अलग अलग पार्ट्स को इनलार्ज करके देखते हैं, उसके बाद फिर आई का ट्रीटमेंट करते हैं। आई स्पेशलिस्ट एक डिवाइस को पहनाते हैं, ऑप्थल्मोस्कोप कहा जाता है, ऑप्थल्मोस्कोप में कॉनकेव मिरर सेट रहता है और वो आई बॉल का अलग अलग पार्ट्स को मैग्निफाइड करके कॉनकेव मिरर का हेल्प से पहले उसको आइडेंटिफाई करता है कहां पर प्रॉब्लम है, फिर उसका ट्रीटमेंट करता है। नाउडे अदर मेथड ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ आई इज आल्सो यूज्ड, आंख का ट्रीटमेंट के लिए और भी मेथड का यूज किया जा रहा है, लेकिन पहले का टाइम से, पुराने टाइम से कॉनकेव मिरर का यूज होते आ रहा है, अब मॉडर्न टेक्नोलॉजी का भी यूज किया जा रहा है। कॉनकेव मिरर यूज्ड इन पार्लर, पार्लर में भी कॉनकेव मिरर का यूज किया जाता है, और सेम पोजीशन एफ और ओ के बीच का पोजीशन, एफ और ओ के बीच का पोजीशन पर चेयर लगा रहता है, और उसी पर बैठने के बाद फेस का जो भी छोटा छोटा मार्क होता है वो बड़ा कर दिया जाता है, स्मॉल मार्क को बिग मार्क बना करके मिरर में देखा जाता है, फिर उस यस मार्क को अलग अलग चीज लगा करके नो मार्क में कन्वर्ट किया जाता है। तो पार्लर्स में भी इसका यूज किया जाता है कॉनकेव मिरर का। देयर आर सो मेनी अदर यूजेज ऑफ कॉनकेव मिरर, और भी बहुत सारा यूजेज हो सकता है कॉनकेव मिरर का। कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर इज वाइडली यूज्ड इन व्हीकल एज रियर व्यू मिरर, जितना भी व्हीकल है उसका रियर व्यू मिरर, ड्राइवर के बगल का जो मिरर रहता है वो कॉन्वेक्स मिरर रहता है। बिकॉज इट प्रोवाइड वाइड रेंज ऑफ व्यू, ये वाइड रेंज ऑफ व्यू देता है, इसका मतलब क्या हुआ, एक छोटा सा मिरर अपने पीछे के एक बड़े से एरिया का इमेज मिरर में बनाता है। इससे ड्राइवर को आसानी होता है मिरर में चेक करने का कि पीछे में कौन सी गाड़ी आ रही है, क्या पोजीशन है पीछे का और व्हीकल का। तो उस प्रकार से कॉन्वेक्स मिरर इज यूज्ड एज रियर व्यू मिरर, सारे व्हीकल में कॉन्वेक्स मिरर लगाया जाता है। एंड कॉन्वेक्स मिरर इज आल्सो यूज्ड एज सेफ्टी मेजर, सेफ्टी मिरर्स लाइक सीसीटीवी कैमरा, सेफ्टी मिरर के रूप में इसको लगाया जाता है और ये सीसीटीवी कैमरा के तरह ही काम करता है। आज के डेट में सीसीटीवी कैमरा जो लगा रहे हैं इसमें रिकॉर्डिंग का सिस्टम है, लेकिन कॉन्वेक्स मिरर में रिकॉर्डिंग का सिस्टम नहीं है। पहले के समय में कॉन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता था सोप का सिक्योरिटी के लिए, इसलिए इसको सिक्योरिटी मिरर कहा जाता है। इस एक मिरर को ऐसे जगह पर लगाया जाता है
जहां से कि पूरा सोप का इमेज उस मिरर में छोटे से इमेज में बन जाए और वो पूरा मॉनिटरिंग किया जा सकता है, जैसे कि सीसीटीवी लगा करके मॉनिटरिंग किया जाता है, उसी प्रकार मिरर के आगे में बैठ करके पूरे शॉपिंग मॉल में क्या हो रहा है वो मिरर में दिखाई पड़ रहा है उस पूरा सोप में, और उसके द्वारा मॉनिटरिंग किया जा सकता है। इस प्रकार से कॉन्वेक्स मिरर इज कॉल्ड सिक्योरिटी मिरर। नाउ इट इज रिप्लेस्ड बाय सीसीटीवी कैमरा। ओके, तो दीज आर द एप्लीकेशन, दीज आर द यूजेज ऑफ कॉनकेव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर। ये सभी कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर का कुछ एप्लीकेशंस है, कुछ और एप्लीकेशंस हो सकते हैं। ठीक है, तो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द सिंबल्स ऑफ मिरर टर्म्स, देन वी विल डिस्कस साइन कॉन्वेंशन। सिंबल्स ऑफ मिरर टर्म्स, अलग अलग मिरर टर्म्स को किस किस सिंबल से हम लोग लिखते हैं और आगे हम लोग उसी सिंबल का यूज करेंगे। Object distance, it is denoted by small u. Object distance को small u से denote किया जाता है। Image distance, it is denoted by small b. Image distance को small b से denote किया जाता है। Focal length, it is denoted by small f. Focal length को small f से denote किया जाता है। रेडियस ऑफ कर्वेचर को कैपिटल आर और स्मॉल आर से डिनोट किया जाता है। रेडियस ऑफ कर्वेचर को कैपिटल आर और स्मॉल आर से डिनोट किया जाता है।
height of object is denoted by HO. Height of object is denoted by HO. Height of image is denoted by HI or HE. Height of image को HI और HE से denote किया जाता है. सभी लोग इसको note करो. Then we will start the topic sign convention. पहले sign convention for concave mirror, then sign convention for convex mirror. Symbol of mirror terms, pehla object distance denoted by small u, image distance denoted by small v, focal length denoted by small f, radius of curvature denoted by small r or capital R, height of object denoted by HO, height of image denoted by HI or HE both. Sign convention for concave mirror. Concave mirror के लिए sign convention क्या क्या है ये हम लोग यहां पर देखते हैं. कोई एक ray diagram ले लेते हैं concave mirror का. कोई एक रे डायग्राम ले लेते हैं कॉनकेव मिरर का. दूसरा नंबर रे डायग्राम लिए, जब ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी है, ए बी ऑब्जेक्ट, उसका इमेज सी और एफ के बीच होगा. हम लोग को साइन कॉन्वेंशन है, पहले यू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इसके बारे में सोचते हैं. ऑलवेज डिस्टेंस इज मेजर्ड फ्रॉम कोन. दो बात को ध्यान में रख. पहला, मेजरमेंट विल बी स्टार्टेड फ्रॉम द पॉइंट पोल. मेजरमेंट पोल से ही स्टार्ट करना. दूसरा, वी हैव टू फॉलो द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे. इंसिडेंट रे का डायरेक्शन को फॉलो करना है. इफ मेजरमेंट इज अलोंग द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, देन डिस्टेंस इज टेकन एज पॉजिटिव. अगर इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में मेजरमेंट होगा, देन the measurement will be taken as positive.
And if the measurement is opposite to the direction of incident ray, अगर measurement incident ray का opposite में measure होगा तो the measurement will taken as negative. याद रखना इस चीज को. इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जो मेजर होगा वो पॉजिटिव, इंसिडेंट रे के अपोजिट में मेजरमेंट होगा वो निगेटिव, और मेजरमेंट विल बी स्टार्टेड फ्रॉम द पॉइंट ओनली पी, पी से ही स्टार्ट हो. अब यू नापो, यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, पी से नापेंगे, इधर आएंगे नापने के लिए, और रे इधर जा रहा है, इंसिडेंट रे का डायरेक्शन इधर है और पी से हम लोग रे के अपोजिट में जा रहे हैं, तो यू कैसा लिया जाएगा, पॉजिटिव की निगेटिव? यू जो लिया जाएगा वो निगेटिव लिया जाएगा. यू कैसा लिया जाएगा, कॉनकेव मिरर का बात कर रहे हैं, यू विल बी टेकन एज निगेटिव. अब भी में आओ, इमेज यहां पर बन रहा है, पी से इधर नाप रहे हैं, अपोजिट में जा रहे हैं माइनस, कॉनकेव मिरर में पांच केस में इधर ही इमेज बनता है, तो पांच केस में इधर ही जाएंगे, इंसिडेंट रे का अपोजिट में ही जाएंगे तो पांच केस में निगेटिव, और एक केस में जो वर्चुअल इरेक बनता है बिहाइंड द मिरर बनता है उसमें नापेंगे तो इधर इमेज जो बनता है छठा नंबर रे डायग्राम में वो रे के डायरेक्शन में होगा, तो ये पोजीशन जो होगा छठा नंबर भी वो प्लस होगा, पांच केस में भी माइनस होगा, एक केस में भी प्लस होगा, तो भी माइनस कब होगा, निगेटिव. जब रियल और इन्वर्टेड होगा तो निगेटिव होगा, भी याद करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ इंसिडेंट रे का डायरेक्शन को चेक करते जाओगे तुम बताते जाओगे कि कहां पर भी पॉजिटिव होगा कहां भी निगेटिव. और एक केस में पॉजिटिव कब होगा, जब ये वर्चुअल और इरेक्ट होगा, यू हो गया, भी हो गया, एफ. ऑलवेज निगेटिव फोकल लेंथ, देखो पी से इधर एफ के तरफ बढ़ेंगे, फोकल लेंथ नापने के लिए हम लोग पी से एफ के तरफ पे आएंगे, अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे का अपोजिट में जाएंगे, फोकल लेंथ एफ और पी के बीच का डिस्टेंस, पी से एफ के तरफ में जाएंगे, रे का डायरेक्शन इधर है, अपोजिट हुआ, ऑलवेज निगेटिव. आर रेडियस ऑफ कर्वेचर, पी और सी के बीच का डिस्टेंस जो होता है आर, रे का डायरेक्शन इधर है और हम लोग पी से इस डायरेक्शन में जा रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन, तो ये भी क्या हो जाएगा, ऑलवेज निगेटिव. रेडियस ऑफ कर्वेचर आर जो होगा वो ऑलवेज निगेटिव होगा. तो चार टर्म्स हमने पढ़ा, दो टर्म्स और है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट ऑलवेज पॉजिटिव,
एच ओ हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट ऑलवेज पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव लिया जाएगा। एच ओ हो गया ऑलवेज पॉजिटिव और हाइट ऑफ इमेज। जिसको एच ई या एच आई भी बोलते हैं। हाइट ऑफ इमेज एच आई जो है ये कब निगेटिव होगा, पॉजिटिव होगा। जब ये इरेक्ट होगा तो पॉजिटिव होगा, इन्वर्टेड होगा तो क्या होगा, निगेटिव होगा। तो पांच केस में इन्वर्टेड होता है, वर्चुअल और इन्वर्टेड, रियल एंड इन्वर्टेड। तो पांच केस में ये माइनस होगा और एक केस में इन्वर्टेड होता है तो प्लस होगा, एक केस में इरेक्ट होता है तो प्लस होगा। छठा नंबर ये डायग्राम। लिखे इरेक्ट होगा तो पॉजिटिव होगा, इन्वर्टेड होगा तो निगेटिव होगा। पांच केस में इन्वर्टेड होगा जब रियल और इन्वर्टेड बनेगा, और एक केस में इरेक्ट बनता है उस केस में पॉजिटिव होगा। ओके स्टूडेंट्स, थैंक्स टू ऑल।